Let's unbox a cute bunny bag here. So ये मेरी बहन को गिफ्ट उसकी बेस्ट फ्रेंड ने उसके बर्थडे पे दिया था, and I'm gonna unbox it here. And it is such a cute bunny. Oh my god, it's so cute. And it has basically a chain also which you can attach as a sling bag also, and you can as a backpack also, because यहाँ पे लास्ट पे एक स्ट्रिप होती है जहाँ पे आप तीनों स्ट्रिप अटैच करके आप इसको स्लिंग आप बैकपैक भी बना सकते हैं. बट आई प्रेफर इट टू बी एज अ स्लिंग बैग बिकॉज इट इज़ सो क्यूट टू बी. ओ गॉड.